तो गाइज यार ये वीडियो देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल गाइज इस लड़की का समोसे का दुकान नहीं चल रहा होता है, जिसके कारण यह लड़की बहुत ही दुखी रहती है। तभी इस लड़की के दिमाग में एक आइडिया आ जाता है और यह लड़की छत पर चली जाती है। फिर यह लड़की अपनी छत पर अच्छा से अच्छा पेंटिंग बनाने की कोशिश करने लगती है। और गाइज आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस लड़की को ये पेंटिंग बनाने में कई बार तो गलती भी हो जाती है। और गाइज इस लड़की को ये पेंटिंग बनाने में काफी ज्यादा समय लग जाता है, बट आपको एक सेकंड भी नहीं लगेगा वीडियो को लाइक करने में। तो गाइज यार अब आप ही देख लो इस लड़की ने कैसा पेंटिंग बना दिया।